वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज मैं लेट उठा। तो यार कमरा भी बहुत गंदा है, इसे भी ठीक करना पड़ेगा। ठीक है, हम ये देखो कुछ ऐसी हालत हो रखी है। ठीक है, तो इसे पहले से जल्दी मतलब इसे पहले जल्दी से ठीक करते हैं, फिर जाऊंगा नहाने। कर लिया ठीक। देखो साफ है बिल्कुल, जैसे जहाँ रहती है वहाँ रख दी है। ठीक है, तो पानी भी गर्म हो चुका, तब चलते हैं नहा लेते हैं। मतलब चलता हूँ नहा लेता हूँ। ठीक है, मिलते हैं, बाय। हे गाइस, तो नहा के तैयार हो गया मैं। ठीक है, तो चलो ग्राउंड पे चलते हैं। वो दीपक और कपिल गए हुए हैं, तो मैं भी घुमाता हूँ। तो मस्त रख के है। ठीक है, तो अपना पहन लेता हूँ। टाइम 1:15। बंद है। बस पहुँचने वाला हूँ। ठीक है, खेल रहे हैं। कितने हैं? दो हैं, दो बैठे हैं। तो ये आगे ग्राउंड पे दोनों खेल रहे थे, हो गया इनका। अब देखो जान लग गया। घर में आ गया और टाइम हो गया 2 बज के। खाना देख रहे हो, ये आया और कचरा हो गया सब में। अभी ठीक किया मैं इसे। ये भी लगा क्या? तो ये मेरे भाई रूबिक्स क्यूब लाया, तो इसको आता है बनाना। देखते हैं कितना तेज बना देता है, टाइम देखते हैं। ठीक है, पकड़ से। ठीक है, रुक जाए, से पहले सफल करते हैं। सफल ही तो बोलते हैं। तो ये देखो, ये मैंने 12-12 पे सेट कर दिया। ठीक है, थोड़ा सा अलग हो गया, तो इसे स्टार्ट कर दूंगा मैं। देखते हैं, एक बार और घुमा दूँ। तो ठीक है, स्टार्ट करता हूँ मैं। रेडी, स्टडी, गो। हो गया। कितना? 1 मिनट 25 सेकेंड। देखो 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 कैसे मुस्कुरा रहा है। ठीक है, तो मैं भी ट्राई करता हूँ एक बार। अब मैं बढ़ाऊंगा। सफल कर। उसमें दिख तो रहा है। मुझे इसकी जरूरत ही नहीं है। प्रो है तेरा भाई, बस मान जा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी होशियारी के।
एक बना दिया। और एक ही इतना ही बनेगा। आता है। अरे एक ही बनेगा, उससे आगे तेरे को आता भी नहीं। और टी बना सकता हूँ उसके बाद भी। क्या देख, इधर बन गया। देखा, मैंने बोला था ना टी बना सकता हूँ। ओके, ये पता है, मुझे याद है। वी, नॉर्मल बोलना यार, तू तो छुपा। चल वी बना के दिखा दे तू मुझे। आगे में देख। ये ऐसे और ऐसे, ये वी। वी किसी का, किसी कोई से भी रंग का ना। हाँ वी बन गया। क्या है? तो देख रहे हो, इससे ज्यादा लगता है फिर आप तेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो एकदम। देगा या सब्सक्राइब कर दो विराट तेरे चैनल को। ओ भाई साहब, डेंजर विराट खेल काली गया। ब्लॉगर चैनल को सब्सक्राइब कर दो अब एकदम ही। ठीक है, छपरी ब्लॉगर को प्रमोशन दे दी गई यहाँ पे। ब्लड हाँ यार, ब्लड शॉट द्वारा। ब्लड शॉट डाला पर भी प्रमोशन दे दी गई। फीचर्ड ब्लड शॉट डाल दिया। ये देख, बैंग। चलो टाइम बहुत बर्बाद कर लिया। हाँ, देखा कितने तेज बनाया। उसी पे है अभी भी। इतना टाइम थोड़े लेता हूँ मैं। मैच कर रही है ना शक्ल, देखो दोनों की। कौन है गाइस? तो मैं खेल के आ चुका हूँ, ठीक है। तो 7 बज चुके हैं, तो मैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करता हूँ। तो अगर आप लोग को ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।